अगर आप 750 सीसी बाइक लेने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक रियल बीस्ट जिक्सर 750 सीसी सुजुकी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम अली है और आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ जिक्सर 750 सीसी सुजुकी की बाइक। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फुल ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा, लुक्स, परफॉर्मेंस, फ्यूल एवरेज एंड प्रोस एंड कॉन्स। ये मेरे भाई की बाइक है, बड़े भाई की, हमसे भाई की। सबसे पहले अगर हम इसके लुक की बात करें तो ये बाइक बहुत ही एग्रेसिव और स्पोर्टी लुक देती है। फ्रंट से इसका हेडलाइट डिज़ाइन बहुत शार्प है और ओवरऑल बॉडी रेसिंग बिल्कुल रेसिंग बाइक वाली बिल्कुल फील देती है और बहुत क्लासिकल बाइक है ये इस कैटेगरी में 750 सीसी में। अच्छा, अब हम अगर इसके इंजन की बात करें तो 750 सीसी का पावरफुल इंजन है जो इसे एक प्रॉपर सुपर बाइक बनाता है। एक्सीलरेशन बहुत फास्ट है, हल्का सा थ्रॉटल दो और बाइक फ़ौरन से पिक लेती है। इसका साउंड भी बहुत ज़बरदस्त है, स्पेशली जब आप इसे हाई आरपीएम पे ले जाते हो तो ये एकदम से उठती है और बहुत फास्ट बाइक है। अच्छा, अब हम थोड़े फीचर्स की भी बात कर लेते हैं यहाँ पे। इस बाइक में डिजिटल मीटर दिया गया है जिसमें स्पीड, आरपीएम और गियर इंडिकेटर शो होते हैं। और इसमें दूसरी चीज़, इसमें एबीएस ब्रेक्स हैं जो हाई स्पीड पे सेफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और बाइक में पावरफुल डिस्क ब्रेक्स हैं जो इंस्टेंट कंट्रोल देते हैं। और इसका सस्पेंशन भी स्मूथ है जो राइड को सूटेबल बनाता है, ये आप देख सकते हैं। अब अगर हम कंफर्ट की बात करें तो ये बाइक थोड़ी एग्रेसिव राइडिंग पोजीशन देती है, तो लॉन्ग राइड्स में थोड़ा टायरिंग हो सकता है, लेकिन स्पीड और कंट्रोल के लिए ये परफेक्ट है। अच्छा, अब हम इसकी फ्यूल एवरेज की बात करते हैं तो ये फ्यूल एवरेज की ये बाइक अप्रॉक्स जो है ना, ये 12 से 18 किलोमीटर पर लीटर देती है, जो इस कैटेगरी से हिसाब से जो है ना वो बेस्ट है। और इसकी टॉप स्पीड है 300 किलोमीटर पर आवर और ये पहले गियर में जाती है 160 किलोमीटर पर आवर। अच्छा, मैं आपको ये बोलूँगा, अगर आप स्पीड लवर हो ना तो आप एक पावरफुल बाइक लेना चाहते हो 750 सीसी कैटेगरी में, तो आप जो ना यही जिक्सर सुजुकी 750 सीसी डेफिनेटली आपके लिए वर्थ इट है ये। लेकिन अगर आप डेली यूज़ या फ्यूल सेविंग के लिए बाइक लेना चाहते हो ना तो ये फिर बाइक शायद आपके लिए नहीं है। सही है। और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और फिर बताएगा कि मेरे भाई की बाइक आप लोगों को कैसी लगी। थैंक यू। और ये थोड़े से बाइक के मैंने शॉर्ट्स बनाए हुए हैं, ये आप लोग एंजॉय कर लें। और अगर कुछ बात मेरी मिस हो गई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि ये मेरी यूट्यूब की फ़र्स्ट वीडियो है तो इस वजह से थोड़ी अच्छी नहीं बनी होगी। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह अच्छी आएगी।